अस्सलाम वालेकुम जी, साजिद नवाज मेरा नाम है। सियालकोट मशीनरी स्टोर से ये जो आपको नज़र आ रही हैं स्टील की बॉडी की जनाब, ये मसाला ग्राइंडर है, ड्राई ग्राइंडर इनको कहते हैं। इसमें हर किस्म की आप खुशक चीज़ ग्राइंड कर सकते हैं, ख्वाह वो दाल, चना, लाल मिर्च, काली मिर्च, सूखा धनिया, ज़ीरा, दाल, चावल, चीनी, हल्दी, आंवला, रेठा, मलट्ठी। जो भी हमारे पंसार स्टोर हैं सियालकोट में या गिरदोनवा में, पूरे पाकिस्तान में हमारी डिलीवरी जा रही है। जितने भी हकीम और पंसार स्टोर वाले हैं, ये सब के जनाब फेवरेट मशीनें हैं। ये इनके आरपीएम जो है वो छोटी मशीन की बात करें तो इसके 10 से 12 हज़ार आरपीएम है, और अगर बड़ी मशीन की बात करें तो इसके आरपीएम 15 हज़ार से शुरू होकर 20 हज़ार तक आरपीएम है इसके। इसकी आपको अंदर से भी चेक करवा दी है, मुकम्मल एसएस में है, कोई चीज़ इसमें लोहे की नहीं है, मुकम्मल स्टील का ब्लेड लगा हुआ है, बॉडी स्टील की है, कोई इसमें जंग लगने का खतरा नहीं है, बेहतरीन मशीन है। ये हमने मटीरियल मंगवाया है एक हकीमी नुस्खा, ये हम ग्राइंड करके चेक करवाने लगे हैं। स्मोक दाना, अनार दाना, ये जनाब अभी हम आपको प्रैक्टिकल करके भी दिखाने लगे हैं और अपनी मशीन की वर्किंग भी आपको चेकआउट करवाने लगे हैं। ये जनाब मटेरियल हमने डाल दिया है, ढक्कन बंद करेंगे और यहाँ से जनाब बटन ऑन। कड़ाके काट देंगे जनाब। अगर आप भी ये मशीना जनाब अपने एड्रेस पे मंगवाना चाहते हैं तो कैश ऑन डिलीवरी की फैसिलिटी सियालकोट मशीनरी स्टोर पूरे पाकिस्तान में दे रहा है और पाकिस्तान से बाहर भी। नंबर हमारे स्क्रीन पे चल रहे हैं, रब्ता कर सकते हैं। और जनाब हमारा एड्रेस है, अगर आप शोरूम आना चाहते हैं तो एड्रेस है हेडमराला रोड, माची कोकर स्टाफ, सियालकोट। गूगल पे सियालकोट मशीनरी स्टोर लिखेंगे, वहाँ से आपको एड्रेस, लोकेशन, मुकम्मल डिटेल मिल जाएगी। बहुत शुक्रिया जी।